बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो भाई यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो भाई जैसे आपको पता है कि अमेरिका में स्नो स्टॉर्म जो है नहायत ही ख़तरनाक जो है ना वो सूरत हाल है। और देखिए वहाँ पर कितनी तबाही हो रही है। और 18 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वहाँ पर बिजली से महरूम हुए हैं। और तकरीबन 90s के करीब जो है ना वो उसकी उनकी डेथ हो गई है इन वाक़यात में। और 8 परवाज़ें जो है ना वो मनसूख हो गई हैं, कैंसिल हो गई हैं। और 25 से ज़्यादा जो परवाज़ें हैं वो ताख़ीर का शिकार हैं। लाखों लोग जो है ना वो एयरपोर्ट में फंस गए हैं, जिन्होंने ये अपना क्रिसमस के त्यौहार पर ट्रैवलिंग करनी थी, अपने अपने घर जाना था, वो फंस चुके हैं। और 4 से 6 फुट जो है ना वो बर्फ़ वहाँ पर पड़ी है। और उन्होंने कहा जी कि आपने घरों से बिला वजह बाहर नहीं निकलना। और वो सारे जो है ना वो फंस के रह गए हैं, जहाँ जहाँ भी वो स्टक हो गए हैं ना पूरा निज़ाम। तो भाई ये देखें, ये अल्लाह की नाराज़गी का एक सबब है। अल्लाह जब नाराज़ होता है ना तो फिर इस तरह के वाक़यात होते हैं। सैलाब आ गया, कोरोना आ गया, डेंगू आ गया। तो ये सब वही जो है ना वबाएँ हैं। और हमने अपने अल्लाह को राज़ी करना है। अल्लाह हमसे नाराज़ है तो हमने जो है इंशाअल्लाह अल्लाह को राज़ी करना है, तौबा इस्तिग़फ़ार करनी है। अल्लाह पाक जितने भी लोग हैं उन पर रहम फरमाए, उनको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। ख़ास तौर पर मुस्लिम कम्युनिटी जो है अमेरिका में और कनाडा में, वहाँ पर उनको भी जो है ना महफूज रखे। कनाडा भी आपने देखा होगा कि वो भी सख्त सर्दी की लपेट में है। उधर भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो गया है और बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी है, क्योंकि वो अमेरिका का नेबर कंट्री है। तो इस वजह से वो भी स्टक होकर रह गया है। उधर भी काफ़ी लोग हैं और मुस्लिम कम्युनिटी भी है, दूसरी मज़ाहिब से भी ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। तो गाइज़ इस तरह के वाक़यात जो है ना वो तब होते हैं जब अल्लाह नाराज़ होता है। तो अब ये देखें पाकिस्तान में सर्दी कितनी बढ़ गई है। शुमाली बलूचिस्तान में वो बता रहे हैं कि बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है। और वहाँ भी जो है ना मनफी तकरीबन काफ़ी जो वहाँ के शहर हैं बलूचिस्तान के, वहाँ पर मनफी में जो है ना टेम्परेचर चला गया। कराची देख लें, इवन कराची जहाँ पर सर्दी इतनी नहीं पड़ती तो वहाँ भी टेम्परेचर जो है ना बहुत ज़्यादा नीचे आ गया। तो लाहौर में बहुत ज़्यादा ठंड है, तो देखें आप बाहर नहीं कहीं जा सकते। तो मतलब ये है कि हमें जो है ना इस बारे में सोचना चाहिए ये क्यों हो रहा है। इतनी देखें कोई चीज़ होती है ना, जब वो एक लिमिट तक हो ना तो वो तो ठीक है, जब एक लिमिट से बाहर हो जाएगी तो वो फिर अपना जहमत बन जाती है ना। अब बारिश है रहमत है, जब बहुत ज़्यादा हो जाती है सैलाब आ जाता है तो जहमत बन जाती है। तो हमें जो है ना वो सोचना चाहिए। और अल्लाह पाक बस अपना फजल फरमाए, हम सब पर रहम फरमाए, करम फरमाए, हमें माफ़ फरमाए और हमसे राज़ी हो जाए। ये अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। अल्लाह हाफ़िज़।